हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं सोथ्रेक्स तुलसी सिरप के बारे में, जो कि एक बहुत ही अच्छे ब्रांड पिल कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि इसका क्या यूज़ है और हमें इसकी कितनी डोज लेनी चाहिए। दोस्तों, बात करें इसके यूज़ की तो अगर हमें सूखी खांसी हो रही है, गले में खराश हो रही है या गले में हल्का फुल्का दर्द है, हमें छींकें आ रही हैं, ज़ुकाम हो गया है या एलर्जी की खांसी है, तो उन केसेस में हम इसे ले सकते हैं। बात करें इसके डोज की तो बड़ों में हम इसको 10 ml सुबह शाम खाना खाने के बाद दे सकते हैं और छोटे बच्चों को हम इसे 3 से 4 ml सुबह शाम खाना खाने के बाद दे सकते हैं।